वर्लपूल सेमी ऑटोमेटिक एक डिफरेंशिएटेड डिज़ाइन के साथ आता है। ये सेमी ऑटोमेटिक वॉशिंग मशीन के सभी रेंज के मुकाबले में बहुत मॉडर्न और कंटेम्प्रेरी है। हम मार्केट में सर्कुलर वॉश ड्रम के साथ एकमात्र ब्रांड है जो कपड़ों की प्रॉपर स्क्रबिंग और कंपटीशन के स्क्वायर ड्रम से ज़्यादा यूजेबल वॉशिंग स्पेस देते हैं। सभी मॉडल्स में 1400 आरपीएम स्पिन मोटर के साथ हमारी मशीन्स बेटर ड्राइंग रिजल्ट देती है। हमारे एस रेंज में 10 साल की वारंटी है और ये इनोवेटिव फीचर्स जैसे हार्ड वाटर वॉश, टर्बो ड्राई फीचर, हैंडल्स और व्हील्स के साथ आते हैं। स्टेन वॉश साइकिल होता है जो 10 कड़े दागों को निकालता है। अपने इनोवेटिव 3D स्क्रब टेक्नोलॉजी के साथ हाल ही में एस एक्सेल लॉन्च किया गया है। ये इंश्योर करता है कि हैवी लोड में भी अच्छी सफाई दे।